ये दादी अपने पैर से चल नहीं पाती, इसलिए अपने पैर कट रही है। उसका पति देख लेता है और जाकर उसे लोग देते हैं। यह सब करते हुए उसका बेटा देख लेता है और वह अपने माँ के लिए दंड बनाने चल जाता है। जब तक वह बनाना है जो अपने मम्मी से प्यार करता है और लाइक करें, और जो अपने पापा से प्यार करता है सब्सक्राइब करें, और जो दोनों में से नहीं करेगा कि पिया हो अभी वीडियो छोड़कर चला जाए। बहुत मेहनत करने के बाद आखिरकार बन जाता है। जब वह अपने माँ को गिफ्ट देता है, उसकी माँ बहुत ज्यादा खुश हो जाती है।